दुनिया के सबसे रेयरेस्ट एनिमल्स। नंबर 1 क्रिस्टल फिश, जो कि एक ट्रांसपेरेंट मछली है जिसके आर पार आसानी से देखा जा सकता है और ये ऑस्ट्रेलेशिया में ही पाई जाती है। नंबर 2 स्लोथ, जो कि दुनिया का सबसे धीमा और आलसी जानवर है। ये केवल साउथ अमेरिका में ही पाया जाता है। नंबर 3 किंगफिशर, इसका नाम किंगफिशर इसलिए पड़ा क्योंकि ये मछलियां पकड़ने में माहिर है और ये ज्यादातर नदियों और समुद्र के किनारे ही पाई जाती है। नंबर 4 पिंक डॉल्फिन, जो केवल अमेजन की नदियों में ही पाई जाती है और इसे बोटो या अमेजन रिवर डॉल्फिन भी कहते हैं। वैसे आपको कौन सा एनिमल्स अच्छा लगा कमेंट में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।